Hi, welcome to another week of Tarot with me, Kiran Shapuri. Aries, the card for you this week is Six of Swords. Six of Swords is a card of transition, changes and movement. So this week I see some shift happening in your life. Emotional level pe ho sakta hai, mental level pe ya physical level pe. And I also see finally you have taken a decision. जो भी चीज़ें आपको अपसेट कर रही हैं या बॉदर कर रही हैं, आई सी यू लीविंग देम बिहाइंड एंड मूविंग फॉरवर्ड इन लाइफ. इस वीक रिलोकेशन हो सकता है, चेंज ऑफ प्लेस, चेंज ऑफ रेजिडेंस हो सकता है. आप ट्रैवल कर सकते हैं वर्क रिलेटेड और अदरवाइज. रिलेशनशिप में अगर कोई प्रॉब्लम है या इशू है, आई सी यू लीविंग इट बिहाइंड एंड मूविंग फॉरवर्ड. एंड इट कुड बी एट एनी लेवल, इमोशनल, मेंटल और फिजिकल. लकी कलर इज स्काई ब्लू एंड लकी नंबर इज 6. Taurus, the card for you this week is justice. Justice simply says, इस week आपको justice मिलेगा. जो भी आप deserve करते हैं आपको ज़रूर मिलेगा. कोई conflict है, issue है, problem है, dispute है, marriage में, partnership में, work, career, job आपका resolve हो जाएगा, settlement हो जाएगा. I also see you might visit some court, not necessarily किसी problem या issue की वजह से. आप simply contracts और papers sign करने के लिए भी जा सकते हैं. अगर आपका कोई लीगल वर्क पेंडिंग है तो इस वीक उसको ज़रूर कंप्लीट कर लें. रिलेशनशिप थोड़ा सा इमोशंस और फीलिंग्स मिसिंग रहेंगे. लकी कलर इज रेड एंड लकी नंबर इज 2. जेमिनी, द कार्ड फॉर यू दिस वीक इज 6 ऑफ वॉन्ड्स. 6 ऑफ वॉन्ड्स इज अ कार्ड ऑफ ट्रायम्फ, विक्ट्री, सक्सेस. तो रिलेशनशिप है, वर्क है, करियर है या बच्चों के साथ आपने बहुत हार्ड वर्क किया है, बहुत एफर्ट्स डाले हैं. I see this week आपको rewards मिलेंगे, बहुत appreciation और recognition मिलेगा. People will treat you very highly. But at the same time, not everybody is happy with your success. कुछ लोग jealous भी feel कर सकते हैं, तो थोड़ा सा cautious रहें. Also, Six of Wands says, don't let ego and overconfidence come in your way. अभी you have reached halfway. Don't spend too much time celebrating it and don't lose focus. Lucky color is rust and lucky number is 6. Cancerians, a card for you this week is the magician. The magician is someone who is capable of creating magic. तो कोई desire है, goal है, मकसद है, कुछ पाना चाहते हैं. Relationship, work, career में magician says you have all the resources, all the abilities and capabilities to make it happen. You just need to take massive action. Relationship में I see you experiencing magical moments with your partner this week. Also, I see you in the awe of your partner. Just keep one thing in mind that in the process don't forget yourself. क्योंकि यही आगे चल के relationships में problem create करता है. Lucky color is red and lucky number is 1. Leo, the card for you this week is judgment. Judgment is a card of positive new beginnings. But for that it's very important कि आप outcome पे focus करें. Make that decision, make that choice. थोड़ा सा evaluate करें. जो भी चीज़ें आपको outcome नहीं दे रही, immediately, without wasting any time, let go of them. And if you find it difficult in making a choice, आप एक pen और paper लें और अपने दोनों options को लिखें, उनके pros और cons को लिखें. आपको अपने आप समझ में आ जाएगा आप क्या चाहते हैं. But it's very important this week that you make a decision and take action on it. Relationship में थोड़ी सी conflicts हो सकती हैं, थोड़ा सा judgmental और critical हो सकते हैं आप या आपके partner. So avoid silly arguments. Lucky color is red and lucky number is 2. Virgo, the card for you this week is 10 of Cups. 10 of Cups is a card of happiness, joy, fulfillment, merrymaking. So this week, koi problems hain, koi issues hain jo aapko bother kar rahe the, wo over ho jayenge. Also, 10 of Cups says focus on family and friends. सेलिब्रेट करें उनके साथ, ट्रैवल करें, लंच पे जाएं, डिनर पे जाएं, बिकॉज आई सी हैप्पीनेस कमिंग फ्रॉम देयर. कोई प्रोजेक्ट है जिसपे आप बहुत टाइम से काम कर रहे हैं, वो कंप्लीट हो जाएगा. जो लोग रिलेशनशिप में हैं, उनकी मैरिज या मैरिज से रिलेटेड बात चल सकती है. आपकी फैमिलीज इन्वॉल्व हो सकती हैं इस वीक. लकी कलर इज पिंक एंड लकी नंबर इज 1. लिब्रा, द कार्ड फॉर यू दिस वीक इज द हैंगमैन. सो दिस वीक आई सी यू फीलिंग स्टक. रिलेशनशिप है, वर्क है, करियर है, जॉब है. आई डोंट सी थिंग्स प्रोग्रेसिंग. आप बहुत कॉम्प्रोमाइजेस कर रहे हैं, सैक्रिफाइसेस कर रहे हैं. यू माइट फाइंड योरसेल्फ इन अ वेरी कॉम्प्लेक्स एंड कंफ्यूजिंग सिचुएशन जिसमें आप पिन पॉइंट नहीं कर पा रहे हैं कि प्रॉब्लम क्या है.
एंड इसका सोल्यूशन क्या है? सो हैंगमैन सेज दिस वीक थोड़ा सा बैक स्टेप लें, सरेंडर कर दें, कोई भी मेजर एक्शन या मेजर डिसीजन ना लें. लकी कलर इज पर्पल एंड लकी नंबर इज 4. स्कॉर्पियो द कार्ड फॉर यू दिस वीक इज 5 of Pentacles. 5 of Pentacles सेज थोड़े से फाइनेंशियल और मॉनिटरी इश्यूज हो सकते हैं आपको इस वीक. सो दिस वीक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपने फाइनेंसेस को प्रॉपरली मैनेज करें, अपनी स्पेंडिंग हैबिट्स को चेक करें, कोई भी लाविश इन्वेस्टमेंट या लार्ज परचेजेस इस वीक ना करें. अगर आपके पास सरप्लस मनी है तो इट्स बेटर टू सेव इंस्टेड ऑफ स्पेंडिंग. रिलेशनशिप में थोड़ा सा रिजेक्शन फेस कर सकते हैं, आपके फ्रेंड्स या पार्टनर आपको निग्लेक्ट कर सकते हैं. आई ऑल्सो सी कि वो अटेंशन या वो रिस्पेक्ट आपको नहीं मिल रहा है अपने पार्टनर से इस वीक. लकी कलर इज ग्रीन एंड लकी नंबर इज 5. सेजिटेरियस द कार्ड फॉर यू दिस वीक इज डेथ. डेथ इन टैरो डजंट मीन लिटरली डेथ. डेथ इज अ कार्ड ऑफ मेजर चेंजेस, ट्रांसफॉर्मेशंस, ट्रांजिशंस. तो रिलेशनशिप है, वर्क है, कैरियर है या कोई और एरिया है आपकी लाइफ का, आई सी सम एंडिंग्स हैपनिंग, सम चेंजेस टेकिंग प्लेस. ये चेंजेस थोड़े से पेनफुल हो सकते हैं, आपको थोड़ा सा उदास कर सकते हैं. सो यू नीड टू अंडरस्टैंड वन थिंग, फॉर एनी ग्रोथ और प्रोग्रेस टू हैपन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर चेंज टू टेक प्लेस. सो डेथ कार्ड सेज दिस वीक डोंट गेट स्टक, एक्सेप्ट द चेंज ग्रेसफुली एंड सी पॉजिटिव बिगनिंग्स इन योर लाइफ. लकी कलर इज ब्लैक एंड व्हाइट एंड लकी नंबर इज 4. कैप्रिकॉर्न द कार्ड फॉर यू दिस वीक इज 10 of Wands. This week I see you overburdened with work, responsibilities, expectations. I see आप बहुत hard work कर रहे हो, बहुत efforts डाल रहे हो और आपको वो results नहीं मिल रहे. People might take you for granted. बहुत expectations हैं लोगों की आपसे and this is only because you are allowing them. आप उनको ज़्यादा priority दे रहे हो अपने आप से. So this week 10 of Wands says it's very important for you to offload your burden, your responsibilities and focus on your own self. Learn to say no gracefully. Love yourself. क्योंकि अगर आप अपने आप को प्यार नहीं कर सकते तो आप किसी को प्यार नहीं कर सकते. Lucky color is rust and lucky number is 1. Aquarius, the card for you this week is 9 of Pentacles. 9 of Pentacles is a card of wealth and abundance. So this week I see आपको financial gains हो सकते हैं. ये financial gains आपको inheritance, sale and purchase of property, agriculture, land, farming or any other thing related to land से हो सकते हैं. I also see you spending money, going for a vacation, relaxing in the lap of nature. Though there are materialistic gains, but at the same time I see कि कहीं emotional fulfillment missing है. थोड़े से constraints और restrictions हो सकती हैं. You might have to behave in a very traditional and conservative manner. Lucky color is forest green. Lucky number is 9. Pisces, the card for you this week is 2 of Cups. 2 of Cups is a card of good relations, understanding and positive interactions between two people. So this week work hai, career hai, job hai, relationship. I see family and friends playing major role in your life. Those who are looking for partnerships, you will meet someone like-minded. जो लोग रिलेशनशिप में हैं, उनकी मैरिज या एंगेजमेंट से रिलेटेड बात चल सकती है. और अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट या कोई इशू या प्रॉब्लम है पार्टनर के साथ, आई सी आपका रिजॉल्व हो जाएगा इस वीक एंड आई सी यू सेलिब्रेटिंग, एंजॉयिंग एंड गोइंग अराउंड टुगेदर. लकी कलर इज स्काई ब्लू एंड लकी नंबर इज 2. दैट्स ऑल फॉर दिस वीक. हैव अ ग्रेट वीकेंड. सी यू सून.